100 में 80 भाग जो होता है वो पानी होता है, और 20 भाग जो दवा होता है। समझ गए? मैंने 80 भाग जो लिक्विड होता है और 20 भाग दवा होता है। और आपने 1 घंटे के लिए भी छोड़ दिया तो दोनों अलग अलग हो जाता है। तो बहुत बार मरीज क्या करते हैं कि बस उसको हिलाया नहीं और ले लिया, तो जो धुआं निकलेगा उसमें पानी रहेगा, उसमें दवा नहीं रहेगा। इसलिए आपको जब भी ले रहे हैं तो पहले सेक करना जरूरी है 8 से 10 बार, कि पूरा वो 80-20 का ना 50-50 हो जाए। तो ये मरीज को एकदम ध्यान रखें, नहीं तो अगर सेक नहीं किया तो फिर वो दवा नहीं पहुंचेगी यहाँ पे और सांस में आराम कम मिलेगा। तो हमने सेक किया 8 से 10 बार, उसको खोला, और उसके बाद हमने सांस सबसे पहले छोड़ेंगे हम। ठीक है, छोड़ने के बाद इसको मुंह में इसको लेंगे हम, और फिर प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद आपको स्लो एंड डीप खींचना है, मतलब धीरे धीरे लंबा खींचना है। आप ऐसे खींचेंगे तब भी गला में ज्यादा दवाई सड़ के रह जाएगा, नीचे पहुंचेगा। दवा तो यहाँ पे है ना, हमें गला में बीमारी है ना मुंह में बीमारी है। बहुत सारे मरीज मुंह में मार के मुंह में क्या होगा, तो मुंह में आपको छाला पड़ेगा, उसमें स्ट्राइड है। यहाँ किस तरह पहुंचेगा, तो मेरे को चेक किया, हमने सांस छोड़ा, और खींचने के बाद कम से कम 10 सेकंड तक मुंह बंद रखना है, नहीं तो फिर से दवा अंदर जाके फिर से बाहर आ जाएगा। तो हमने किस तरह खींचा, स्लो एंड डीप, धीरे धीरे गहरा। गलत तरीका क्या होगा, आपने हिलाया नहीं हो, गलत तरीका। हिलाने के बाद भी गलत तरीका हो सकता है कि आपने सांस छोड़ा नहीं, पहले सांस छोड़ा नहीं और डायरेक्टली मुंह में ले लिया। ठीक है, और फिर मुंह में लेने के बाद एक बार तो ऐसे कर रहा उसको कैसे तो फिर दबा जाएगा। yes, sir. उसको फिर यहाँ पे तो अंदर जाना चाहिए ना दवा। सांस की नली यहाँ पे है और उधर जो है सक्रिय यहाँ की नली हो गई है। अब कोई तरीका और रहता तो डायरेक्टली यहीं पहुँचा देते, लेकिन नाक और मुंह यही तो रास्ता है वहाँ पहुँचाने का। तो जैसे शुगर और बीपी का है कि उसका दवाई तो टैबलेट खा के कंट्रोल होता है, इसको तरीका सही होना चाहिए। नहीं तो फिर बोलेंगे हमको लोग स्टेरॉइड खाता है, ओरल टैबलेट जो नुकसान करता है, फिर शरीर फूल के लेके आते हैं, फिर पैर में वीकनेस होता है, तो बोलते हैं उसको ठीक करें। कैसे ठीक होगा, नहीं ठीक होगा। इसका कोई हैबिट नहीं है, ये आदत एकदम मत सोचिए कि इसका एक बार शुरू हो गया तो फिर बंद नहीं होगा। तो गलत आदत नहीं है ये। अगर आप लेते रहेंगे तो आपको आगे चल के कभी हॉस्पिटलाइजेशन का रिस्क कम रहेगा, फिर कभी मतलब भर्ती नहीं होंगे। तो ये सारी चीज़ों पर ध्यान देना है कि टेक्निक क्या है। और जो DPI दूसरा एक कैप्सूल